आज ग्रूट अपने रूम में सो रहा था, बट सडनली उसे एक भयानक सी आवाज आती है। फिर वो देखने के लिए जाता है कि ये आवाज कहाँ से आ रही है। फिर वो अपने पूरे स्पेसशिप में ढूंढने लगता है कि ये आवाज आखिर आ कहाँ से रही है। फिर उसे महसूस होता है कि यहाँ कोई तो है जो उसे रात में परेशान कर रहा है। फिर ग्रूट बड़ी सावधानी से सभी चीजों में चेक करता है। फिर अचानक उसके पीछे वाली दीवार टूट जाती है। फिर जब वो वहाँ पर जाता है तो उसे एक लिक्विड दिखाई देता है जो धीरे धीरे उसके जैसा आकार ले लेता है और ग्रूट की नकल करने लगता है। फिर ग्रूट को बहुत ही गुस्सा आता है। फिर वो अपने दिमाग की मदद से दिमाग लगाकर डांस करने लगता है और फिर नकली ग्रूट भी डांस करने लगता है। फिर ग्रूट उसे एक ऐसा नाच नचाता है जिससे वो सब कुछ भूल जाता है। फिर ग्रूट अपनी चालाकी से उस नकली ग्रूट को अपनी स्पेसशिप से बाहर फेंक देता है और फिर घमंड से कहता है,